إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار حاضرين جمعة اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ سبحانہ و تعالی جو میرا اور آپ کا اور پوری کائنات کا خالق ہے، اللہ سبحانہ و تعالی کی مخلوق بہت بڑی مقدار میں ہے۔ مجھے اور آپ کو اس کا علم کبھی ہو نہیں سکتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی کی کتنی مخلوق ہیں۔ صرف ایک مخلوق ملائکہ، ان سے متعلق اللہ تعالی نے یہ بات کہہ دی، وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّا هُو، کہ ملائکہ ان کی تعداد کتنی ہے سوائے اللہ کے کوئی نہیں جانتا ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ایسے بے شمار مخلوقات ہیں، اس کا ہمیں کیسے علم ہو سکتا ہے؟ اللہ رب العالمین نے سورۃ الشورى میں بیان فرمایا، وَمِنْ آيَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَثَّ فِيهِمَا مِنْ دَابَّةٍ وَهُوَ عَلَى جَمْعِهِمْ إِذَا يَشَاءُ قَدِيرٌ۔ اللہ رب العالمین کی معبود برحق ہونے، اس کے خالق ہونے، اس کے مدبر کائنات ہونے سے متعلق جو آیتیں ہیں، جو دلائل ہیں، آسمان، زمین اور ان دونوں کے درمیان کے جو بے شمار مخلوقات ہیں، وہ بھی اللہ رب العالمین کی، اللہ رب العالمین کے خالق ہونے کے دلیل ہیں۔ وَمَا بَثَّ فِيهِمَا مِنْ دَابَّةٍ، کتنی مخلوق ہوں گے اللہ رب العالمین کی، لیکن کتنی بڑی مقدار میں ہیں، اس کی کثرت کا اندازہ تو ہم لگا سکتے ہیں۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے سورۃ النور میں بیان فرمایا، واللہ خلق کل دابۃ مما فمنہم من یمشی علی بطنہ ومنہم من یمشی علی رجلین ومنہم من یمشی علی اربع یخلق اللہ ما یشاء ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے وہ ساری مخلوقات کو جو زمین پر آباد ہیں، انہیں مٹی سے پیدا کیا ہے، انہیں پانی سے پیدا فرمایا ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ان میں سے کچھ ایسے ہیں جو دو ہاتھ کے بل پر چلتے ہیں، کچھ چار پر، اور کچھ اپنے پیٹ کے بل پر چلتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی طرح طرح کی مخلوق ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ جیسے چاہتا ہے پیدا فرماتا ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہر طرح کی تخلیق پر قادر ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بے شمار مخلوقات میں سے اللہ رب العالمین نے کچھ میں بہت ہی خیر رکھا ہے، اور کچھ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے صرف شر رکھا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو چاہے ارادہ فرماتا ہے، اور اس کا جو ارادہ ہے وہ حکم دے سکتا ہے۔ لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، اللہ تعالیٰ نے سورۃ الانبیاء میں بیان فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے حکم دیتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے جو بے شمار مخلوقات ہیں، میں جانوروں کی بات کر رہا ہوں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خطاب ہم سے کیا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں اس بات کا حکم دیا ہے کہ ہم کچھ جانوروں کو ماریں جو ہمیں اذیت پہنچاتے ہیں، جو ہمیں نقصان پہنچا سکتے ہیں، جو ہماری صحت کے لیے، ہمارے مال کے لیے اور ہماری غذا کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتے ہیں، ہم انہیں قتل کریں، ہم انہیں مار دیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کچھ مخلوقات سے متعلق کہا، کچھ جانوروں سے متعلق، کہ انہیں کسی طور پر بھی نہیں مارا جا سکتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کچھ جانوروں کو حلال کیا ہے، کچھ جانوروں کو حرام کیا ہے۔ یہ تفصیلات میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی مخلوقات میں سے کچھ ایسی مخلوق ہیں جن کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی فاسق کہا ہے، ان کے اندر جو ضرر ہے، ان کے اندر کا جو نقصان ہے، جو کبھی ہمارے مال کو، جو کبھی ہماری غذا کو، کبھی ہماری صحت کو نقصان پہنچاتے ہیں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہمیں جو شریعت نازل فرمائی، انہیں مارنے کا اللہ نے حکم دیا ہے۔
हालांकि जो भी अल्लाह ने मखलूक पैदा फरमाई है उनमें जरर हो, उनमें नुकसान हो, उनमें खबासत हो, वो हमारे लिए मुजिर हो कि ना हो, अल्लाह ने कोई चीज बेकार तो नहीं पैदा फरमाई है। अल्लाह ताला ने सूरह साफ में बयान फरमाया, वमा खलकना समाई वल अर्ध वमा बैनहुमा बातिला ذَلِكَ ظَنُّ الَّذِينَ كَفَرُوا فَوَيْلٌ لِّلَّذِينَ كَفَرُوا مِنَ النَّارِ। अल्लाह सुबहानहू व तआला ने आसमान और जमीन और उनके दरमियान की कोई चीज को अबख अल्लाह ने पैदा नहीं फरमाई, बेकार अल्लाह ने नहीं पैदा फरमाई। कुछ की हिकमतें हम पर वाजी हैं और कुछ हिकमतें ऐसी हैं अल्लाह सुबहानहू व तआला ने धीरे धीरे मखलूकात पर वाज़ेह फरमाता है। हत्ता यतबय्यन लकुम अन्नहुल हक, सूरत फुस्सिलत में अल्लाह ने बयान फरमाया कि अल्लाह सुबहानहू व तआला अपनी कायनात का धीरे धीरे तआरुफ करवाता है और इस एतबार से बंदों को अल्लाह सुबहानहू व तआला के हक होना, इस्लाम का हक होना वाज़ेह हो जाए। बहरहाल ये सब तमहीदी बातें थी, जो असल बात आपको बताना है वो ये कि आप अलैहिस्सलाम ने कुछ जानवरों से मुतालिक कहा कि ये फासिक है। जैसे हम कहते हैं इंसानों में से वो बहुत साले है, वो बहुत नेक इंसान है और वो फासिक आदमी है, वैसे ही अल्लाह के रसूल ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ जानवरों से मुतालिक कहा कि ये फासिक है। एक हदीस मुबारक है, मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने अपने अलजामिउ सही की किताब बदीउल ख़ल्क़ में और किताब जज़ाए सईद में और इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह किताबुल आदाब में, उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा उसकी रावी हैं, वो कहती हैं कि आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि खम्सुन फवासिकु, यानी पांच जानवर ऐसे हैं, पांच से मुराद सिर्फ पांच नहीं है, उससे जायद भी हैं, एक अदद मुराद है। कहा कि पांच जानवर ऐसे हैं फवासिकु, आप अलैहिस्सलाम ने कहा कि वो फासिक हैं। फासिक से मुराद क्या है? अरबी जुबान में फसका कहते हैं खराजा के माने में, यानी निकल जाना, अल्लाह की इताअत से जो निकल जाता है उसे फासिक कहते हैं। जैसे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरतुल कहफ में बयान फरमाया, वइज़ कुलना लिल मलाइकति इस्जुदु लि आदम फसजदु इल्ला इब्लीस कान मिनल जिन फफसक अन अम्र रब्बी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इब्लीस के बारे में कहा कि उसने अल्लाह ताला की इताअत नहीं की, अल्लाह की इताअत से वो बाहर निकल गया। तो फासिक कहते हैं अरबी जुबान में अल्लाह सुब्हानहू व तआला की इताअत से निकल जाने वाले को, शरई एतबार से जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला का इताअत गुजार नहीं है, जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की दीन पर कायम नहीं रहना चाहता है, गोया के वो फासिक है, वो अल्लाह की इताअत से निकल गया है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबानी इतनी बड़ी मखलूक में, इतनी बड़ी तादाद में जो जानवर हैं उनमें से मखसूस जानवरों का नाम लेकर उन्हें जो फासिक कहा है, किस एतबार से फासिक है वो इस एतबार से कि जैसे कि अहले इल्म ने कहा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सभी जानवरों को तहफ्फुज़ फरमाया है, कुछ जानवरों के अल्लाह ताला ने नाम लिए कि उन्हें कत्ल नहीं कर सकते हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उस अदद से इन्हें निकाल दिया है, इन्हें तो मारने का हुक्म दिया है, इस एतबार से ये फासिक हैं। लेकिन ये बहुत ज्यादा वाज़ेह माना नहीं है। एक माना, एक मुराद, एक मतलब ये बताया गया है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जिन जानवरों को हलाल करार दिया है उनका अपना एक मसला है, जैसे बिस्मिल्लाह बोल करके ज़ुबह करना और जो जानवर हलाल है उन्हीं को ज़ुबह करना और शरई तरीके से ज़ुबह करना, तो ये वो जानवर हैं जिनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस कबील से भी निकाल दिया है। जैसे कि अल्लाह ताला ने कहा सूरतुल अनआम में, वला ताकुलु मिम्मा लम युज़कर इस्मुल्लाह अलैह व इन्नहु लफिस्क। तो बहरहाल ये सब मानी अहले इल्म बताए हैं, बड़ी तादाद में यहाँ पर जामिया के तलबा हैं इसलिए मैंने ये सब बातें रखी हैं, लेकिन इसका जो असल माना है जिसकी बुनियाद पर अल्लाह के रसूल ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हीं फासिक कहा है, वो इस वजह से कि इनके अंदर इफसाद वाली बात आती है, ये फसाद मचाते हैं, ये नुकसान पहुँचाते हैं, ये ज़ाती तौर पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इनकी तबीयत में नुकसान पहुँचाना रखा है, ये सिर्फ नुकसान ही पहुँचा सकते हैं, ये अपनी ज़िंदगी का बड़ा हिस्सा इनके अंदर ज़रर ही ज़रर है, इस वजह से आप अलैहिस्सलाम ने इन्हें फासिक कहा है। आप अलैहिस्सलाम ने कौवे का जिक्र फरमाया, चील का जिक्र फरमाया, चूहे का जिक्र फरमाया, सांप और बिच्छू का जिक्र फरमाया, इसी तरह से अलकल्बुल अकूर यानी एक बावला कुत्ता, इन सब पांच नाम लेकर के रसूलुल्लाह ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सब नुकसान पहुँचाने वाले हैं। जब जिस इंसान को बस बतौर फर्द के, एक जमात के, घरेलू एतबार से ये चीज़ें अगर उन्हें नुकसान पहुंचाती हैं और उन्हें वो मारता है, शरान उनके ऊपर कोई मुआखजा नहीं है, बल्कि इस्लाम ने यहाँ तक इजाज़त दी कि आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया युक्तलना फिल हिल्ल वल हरम, एक मुसलमान हालत एहराम में
या आम लिबास में, या आम दिनों में, आम जगहों में, या वो हुरमत वाली जगहों में, किसी भी जगह में, अपने इलाके में इनको मारता है, शरअन उसका मुआखजा नहीं होगा। यानी इनके जरर की वजह से, इनके अंदर नुकसान की वजह से, ये जो इस तरह के जानवर हैं उनमें से एक छोटा सा कीड़ा है छिपकली, जो हमारे घरों में, हमारे कमरों में, इबादत खानों में, हर जगह में मौजूद रहता है। आप अलैहिस्सलाम ने इसको भी फासिख कहा है। इसके अंदर अल्लाह सुबहान व तआला ने फितरी तौर पर खबासत रखी है। ये सिर्फ जरर पहुंचा सकता है। इसके अंदर अल्लाह सुबहान व तआला ने नुकसान पहुंचाने के मादे ज्यादा रखे हैं। इसी अनासिर का मजमुआ है ये कीड़ा। आप अलैहिस्सलाम ने इसे मारने का हुक्म दिया, इसे फासिख कहा। एक हदीस मुबारका है जिसे इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह ने अपनी सही की किताबुल आदाब में लेकर आए। साद इब्न अबी वक्कास रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि आप अलैहिस्सलाम हमें छिपकली को मारने का हुक्म दिया और कहा कि वह सम्माहु फवैसिका, आप अलैहिस्सलाम ने उसे फासिख कहा है। ये भी एक फवैसिक में से है। इसके अंदर भी वही जरासीम है। ये नुकसान ही पहुंचा सकता है इंसान की सेहत से मुतालिक, ये बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाता है। अरबी जुबान में अलवजक कहते हैं कपकपाहट को, जिसमें लर्जा तारी होता है। चूंकि फितरी तौर पर ऐसी ही अपने बचाव के लिए, अपने बचाव के लिए जो तदबीर इख्तियार करती है, पलक झपकने में गायब हो जाती है। इस वजह से अरबी जुबान में इसे अलवजक कहते हैं। अरबी जुबान में औजाख कहते हैं उस तरह के मर्दों को जो बुजदिल होते हैं, डरपोक होते हैं, जो छोटी मोटी बातों से डर जाते हैं। चूंकि फितरी तौर पर अल्लाह सुबहान व तआला ने इसके अंदर डर भी रखा है। एक तो खबीस कीड़ा है और तबीयत तौर पर डरता भी है, कपकपाहट इसके अंदर तारी होती है। इस वजह से इसको अरबी जुबान में अलवजक कहते हैं। आप अलैहिस्सलाम ने इसे मारने का हुक्म दिया। एक हदीस मुबारक है, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने अपनी अलजामिउस सही की किताब अहादीस अल अंबिया में लेकर आए। उम्मे शरीक रज़ियल्लाहु अन्हा कहती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छिपकली को कत्ल करने का, उसे मारने का हुक्म फरमाया और आप अलैहिस्सलाम ने उसकी इल्लत ये बताई कि काना यनफखु अला इब्राहिम अलैहिस्सलाम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जब आग में डाला गया तो ये इस पर फूंक मारती थी। इसकी तफसील बताता हूं मैं आपको अभी इंशाअल्लाह। इसकी तफसीलात एक और हदीस में मिलती है। इमाम इब्न माजा रहमहुल्लाह उनकी जो अपनी सुनन है उसमें एक किताब है किताब सईद, उसमें एक हदीस मुबारका है जिसे शेख मोहम्मद नासिरुद्दीन अल्बानी रहमहुल्लाह ने सही कहा है। उलमाए मदीना में से एक मारूफ आलिम दीन है, ताबिई है, औसात ताबिईन में शुमार होता है उनका, नाफ़ी रहमहुल्लाह इस्म बा मुसम्मा, गुलामों में से थे वो लेकिन थे बड़े पाए के आलिम दीन, नाफ़े थे। अब्दुल्ला बिन उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु के मवाली में से, उनके खास तलामिज़ा में से और इमाम मालिक रहमहुल्लाह के खास असातिज़ा में उनका शुमार होता है। 117 हिजरी सन में वफात है उनका, उलमाए मदीना में से है। नाफ़े रहमहुल्लाह कहते हैं कि एक खातून थी जिनका नाम था साइबा, सीन से साइबा, वो उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के घर आया जाया करती थी। एक मरतबा उन्होंने मुझे खबर दी कि मैं उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के हजरे में गई, क्या देखती हूं मैं, आपके हजरे में एक नेजा रखा हुआ है, अच्छा खासा नेजा। मैंने आपसे पूछा कि या उम्मुल मोमिनीन मा तस्नईन बिहादा, ये जो नेजा तुम्हारे घर में रखा हुआ है और इन दिनों में जब मदीना जो मेरे अमन का गहवारा है, मतलब इसकी कोई हाजत नहीं है, कोई दुश्मन नहीं आता है, किसी के लिए कोई लड़ाई की कोई बात नहीं है, और बहसत है एक खातून आपके घर में एक नेजा, एक ताज्जुब की बात थी उनके लिए। उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने कहा कि नक़्तुलु बिही हाज़िहिल औज़ाख, ये जो चिपकलियां हैं इसको मारने के लिए मैं इसको रखती हूँ, उसके लिए इसको इस्तेमाल में लाती हूँ। कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें खबर दी कि अन्ना इब्राहिम अलैहिस्सलाम लम्मा उल्किया फिन्नार, आप अलैहिस्सलाम ने कहा कि जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया, कहा कि लम तकुन फिल अर्दी दाबतुन इल्ला अतफअतिन्नार, इस रोए जमीन पर जितने भी जानवर थे सब तो उस आग को बुझाने में लगे हुए थे, गैर अलवजक, कहा कि सिवाय इस खबीस कीड़े के, इस चिपकली के, जिसने कान तनफखु अलैह, जिसमें तो फूंक मारती थी वो, उस फूंक में कितनी तासीर है, कितना दम है और उसकी फूंक की वजह से आग में कितना इजाफा हुआ वो अहम नहीं है, तबीयी तौर पर उसके अंदर के जो इरादे हैं वो बताना मकसूद इस हदीस में।
कि आप अलैहिस्सलाम को बतलाना ये मकसूद है कि फितरी तौर पर अल्लाह सुबहान व तआला ने इसके अंदर इतनी खबासत रखी कि वो उसके लिए इजाफा करना चाह रही थी वो कि आग बढ़े और इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह के एक बरगुजीदा शख्स, एक अल्लाह के नबी, उनके लिए नुकसान पहुंचाना चाह रही थी। चिपकली एक नहीं थी वो, बड़ी मिकदार में अल्लाह सुबहान व तआला ने जो चिपकली के तौर पर जो कीड़े को पैदा फरमाया है, उनके मिजाज में ये बात थी कि उस आग को जलाना चाह रहे थे, बढ़ावा देना चाह रहे थे। उसमें कितनी तासीर थी वो सरे से मकसूद नहीं है और ना ही वो कोई अहमियत की चीज़ है, बस इस कीड़े की खबासत बतलाना मकसूद है। और आप अलैहिस्सलाम ने इसको इसी बुनियाद पर मारने का हुक्म दिया, हालांकि वो जो कीड़ा था, वो जो छिपकली थी जिसने उस आग में इजाफे का सबब बन रही थी, वो तो मर चुकी है, कभी की खत्म हो चुकी है। लेकिन आप अलैहिस्सलाम उसका बदला सब छिपकलियों से नहीं ले रहे, उसके अंदर जो फितरी खबासत है वो बताने के लिए कि ऐसे हर चिपकली में ये चीज होती है, इसको बहरहाल मारना चाहिए। यही मकसूद इस हदीस के एतबार से, यही बात सभी अहले इल्म ने कही है। आप अलैहिस्सलाम ने इस बुनियाद पर इसको मारने का हुक्म दिया, बल्कि आप अलैहिस्सलाम ने सिर्फ इसको मारने का नहीं, इसके लिए अजर बताए हैं अल्लाह के रसूल ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक हदीस मुबारक है, इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह ने अपने सही की किताबुल आदाब में लेकर के आए हैं। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन कतला वज़ग़तन फी अव्वल ज़रबतिन फलहू कज़ा व कज़ा हसनतन, कि जो चिपकली को एक मार में मारता है, एक ही मार में मार देता है, उसको इतनी और इतनी नेकियां, आदत नहीं बताई गई है कसरत बताने के लिए कि इसको बड़ी मिकदार में अल्लाह सुबहान व तआला के यहां नेकियां मिलेंगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वमन क़तलहा फिस्सानिया वमन क़तलहा फिस्सालिसा, ऐसे भी कहा अल्लाह के रसूल ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो दो मार में मारता है, जो तीन मार में मारता है, उसके एतबार से नेकियां भी उसे कम मिलेंगी। ये हदीस सही मुस्लिम की हदीस है। इस हदीस की रोशनी में इमाम नववी और दीगर अहले इल्म शारिहीन ने हदीस ने कहा कि एक मार में मारने के कई मसाइल हैं, कई फवाइद हैं। एक तो यह है कि एक मुसलमान का उसका निशाना सही हो, उसके अंदर इत्कान हो, उसके अंदर पुख्तगी हो और उसको अपने इरादों पर पुख्तगी हो, पकड़ो उसको कि निशाना अच्छा हो उसका और पूरी ताकत से मारे, एक तो वो उसका जाती फायदा है। दूसरा ये कि अल्लाह सुबहान व तआला का हुक्म है वो, इसलिए कि अल्लाह के रसूल ने मारने का हुक्म दिया है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो अल्लाह ताला की इबादत है वो और अल्लाह ताला की इबादत में भी इत्कान होना चाहिए, हुस्न आना चाहिए, एहसान होना चाहिए और अच्छे अंदाज में मारे, ये भी एक पहलू है उसके अंदर। और एक तीसरा पहलू ये भी है कि वो एक जानवर है, जरूर एक कीड़ा है, उसके अंदर भी एक रूह है, उसके अंदर भी जान है। भले ही अल्लाह सुबहान व तआला ने जिस तरह से एक जानवर को ज़ुबह करने का हुक्म दिया और कहा कि उसे अच्छे अंदाज में ज़ुबह किया जाए, ऐसा ना हो कि चाकू तेज ना हो या ऐसा ना हो कि उसे महारत ना हो ज़ुबह करने वाले को और जानवर तड़पता रहे, जिस तरह से शरई एतबार से ज़ुबह करने के लिए चाकू का तेज होना और आदमी जो ज़ुबह करने जा रहा है एक मुसलमान उसके अंदर महारत होना है, वैसे ही उसके अंदर भी एक रूह है, मारना तो है ही, लेकिन एक मार में मार दिया जाए जाके अच्छे अंदाज में उसकी वफात हो जाए, वो मर जाए, ऐसा ना हो कि तड़पा तड़पा के मारे, आधा सीधा मार दे और आधा मार करके बाहर फेंक दे, ऐसा ना हो, बल्कि एक ही मार में अच्छे अंदाज में मार दे, हर सारे पहलू उसके अंदर दाखिल हो जाते हैं। ये मकसूद है जो आप अलैहिस्सलाम ने तरकीब दिलाई, जो एक मार में मारता है उसके इतनी नेकियां। एक और हदीस आती है जो सनद ज़ईफ है, लेकिन मैं वो हदीस आपको इसलिए बता रहा हूं कि उसके अंदर एक और पहलू भी सामने आता है, लेकिन वो सनद सही नहीं है। इमाम अबुल कासिम तबरानी रहमतुल्लाह ने अपने मुअज्जमुल कबीर उसमें इस रिवायत को लेकर के आए हैं। एक साहब है जिनका नाम है फाकिया, उनसे मुतालिक ज्यादा मालूमात नहीं है, उनके जो तिलमीज हैं वो भी मजहूल हैं, उनसे मुतालिक भी मालूमात नहीं है रिजाल की किताबों में, इस एतबार से सनद ज़ईफ है रिवायत। लेकिन वो कहते हैं कि मैं ज़ैद इब्न साबित रज़ियल्लाहु अन्हु को एक मर्तबा देखा कि चादर अच्छे से कस के बंधे हुए हैं और उनके हाथ में एक नेजा भी है, अच्छा खासा लंबा नेजा, और वो लेके निकल रहे थे घर से बाहर। मैंने कहा कि यह अबा खारिजा, अबू खारिजा कुनियत थी उनकी, खारिजा फरजंद है उनके, खारिजा बिन ज़ैद बिन साबित, जो फुकहाए सबा में शुमार होता है उनका। कहा कि यह अबा खारिजा, ऐसे उनकी कुनियत बुला करके कहा, इस वक्त में कहां निकल रहे हैं आप नेजा लेकर के हाथ में? वो उलमाए मदीना में से है, मदीने में रहा करते थे वो और मदीने में वफात पाए 45 हिजरी में। कहा कि इस वक्त कहां निकल रहे हैं आप? कहा कि मैं उसकी तलाश में निकल रहा हूं, वज़ख की तलाश में, चिपकली की तलाश में, उसको मारने के लिए। और वहां पर वज़ख का बाज़ लोगों ने तर्जुमा किया कि जो गिरगट मुराद है,
वो जो मखसूस किस्म का जो जानवर है गिरगिट जो बाहर रहता है दरख्तों पर दीवारों पर, वो मुराद नहीं इन अहादीस में। उसको उसको ढूंढ ढूंढ के मारने के लिए मुकल्लफ नहीं बनाया गया हमको, वक्त जाया होता उससे हमारा। हमारे अपने घरों के अंदर की बात है, हमारे अपने घर में, हमारे अपने कमरे में, हमारे आसपास के इलाकों में जो हमें नुकसान पहुंचा सकते हैं, जिससे हमें जरूर हो, उसे मारने का हुक्म दिया गया है। ऐसे नहीं कि ढूंढते ढूंढते दो तीन घंटे निकाल दें और उसको मारने के लिए इधर से उधर भागते रहे, ये गलत चीज है। और वो रिवायत में सनातन ज़ईफ है, छिपकली को मारने के लिए थोड़ी ना बाहर निकलेंगे। वो अरबी जुबान में अल-वज़ा कहती है छिपकली को, और वो इधर उधर नहीं रहती, घरों के अंदर रहती है, और बाहर हो तो हम उसके मुकल्लफ नहीं और ना ही वो हमें नुकसान पहुंचाती है। तो हम कभी कभार देखते हैं कुछ लोगों को जो इस तरह की कुछ आलात वगैरह लेकर के ढूंढते निकल जाते हैं बाहर मारने के लिए, गलत तरीका है। एक तरह से हम उसके पीछे पड़ करके अपना वक्त जाया कर रहे हैं और गलत अंदाज में वक्त जाया कर रहे हैं। और फिर एक जहालत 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 भी काम करती है उसमें, हम समझते हैं कि उसको मारने का हुक्म दिया गया, अबदन हरगिज़ नहीं। हाँ, वो भी अगर हमारे करीब हो, वो भी हमें नुकसान पहुंचाना चाह रहा है और उसको आप मार देते हैं, एक अलग मामला है। शरअन अकलन हर एतबार से दुरुस्त है कि अपने घरों के अंदर मौजूद जो छिपकली है उसे मारना चाहिए। आप देखें अहादीस में हम देखते हैं ऐसे कई कई मखलूक हैं जिनको अल्लाह के रसूल ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाम लेकर के कहा कि उन्हें मारे तो अजीब पहुंचाते हैं। एक हदीस मुबारक है सुनन अबी दाऊद सुनन नसाई बल्कि सुनन अरबा के हदीस सही हैं के अलावा, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि उक्तुलुल अस्वदैन फिस सलाह अल-हय्यत वल अक़रब। आप अलैहिस्सलाम ने कहा कि नमाज के दौरान में अगर सांप और बिच्छू आ जाए, नमाज नमाज की कैफियत में ना रहे, नमाज की हालत में ना रहे, नमाज छोड़े और उसको मारे। आज हम शहरों में रहते हैं, हमारे पास तसव्वुर नहीं कि नमाज के दौरान भी कोई बिच्छू और सांप आ जाए, लेकिन इस्लाम आलमी सतह का मजहब है, कभी भी कोई मामला आ सकता है। आप अलैहिस्सलाम ने यह बात जो बयान फरमाए हैं, आपने उसको मारने का हुक्म दिया, ऐसे नहीं कि सिर्फ उसको उसको बाहर करने का, मारने का हुक्म दिया अल्लाह के रसूल ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस बात की इंतजार में नहीं रहना चाहिए कि वो हमें से किसी को नुकसान पहुंचाया कि नहीं नुकसान पहुंचाया। नुकसान पहुंचाने से पहले कबल अल ईज़ा उसकी अज़ियत से पहले उसे मारना चाहिए। मच्छर है हमारे घर में आ जाते हैं, जरूरी नहीं कि वो हमें काटे तब मारे, हम उनको बता लेने के लिए पहले से ही बंदोबस्त कर सकते हैं, पहले से उनको मार सकते हैं। और मारना शरान हमारे लिए हुस्न वाली बात है, अजर वाली बात है, अपना तहफ़ करना। आप अलैहिस्सलाम ने एक हदीस मुबारक है सही बुखारी की, बहुत मारूफ हदीस है, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया किताब बदिल खल्क की हदीस है सही बुखारी की कि इज़ा वक़ा अहदुकुम अज़्ज़ुबाब इज़ा वक़ा फी इनाई अहदिकुम अज़्ज़ुबाब, अगर तुम में किसी बर्तन में पानी का जो मशरूब हो उसमें कोई मक्खी अगर गिर जाए, आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि फलयुग्मिसहू उसे डुबो दिया जाए, यानी वो मुकम्मल तो नहीं मरा, नहीं मरी ही ना मक्खी, वो उसे बाहर अगर डाल दिया जाए तो जिंदा रहकर के उड़ के जा सकती है वो, लेकिन शरीयत ने उसे मुकम्मल तौर पर मारने का हुक्म दिया। फइन्ना फी इहदा जनाहि दा वफिल आखिरी शिफा वफिल आखिरी शिफा, आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि उसके एक पर में मर्ज होता है तो दूसरे पर में शिफा रखा अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपने तहफ्फुज़ के लिए, अपनी ग़िज़ा के तहफ्फुज़ के लिए। एक गिलास पानी फेंकने की जरूरत नहीं, कोई और मशरूब है फेंकने की जरूरत नहीं, उसको बस डुबो दिया जाए उसमें शिफा अल्लाह ने रखी है, लेकिन वो हमको जरर पहुंचाने से पहले जिस पर में उसके उसमें जो जो दा होती है उस एतबार से जो गिरती है उसको डुबोने का हुक्म दिया, इसलिए कि ऊपर रहता है ऊपर, उसको मुकम्मल तौर पर डुबोने का हुक्म दिया अल्लाह के रसूल ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ताकि मुकम्मल तौर पर शिफा मिल जाए। ऐसी सूरत में जो चीज़ हमें नुकसान पहुंचाती है, नुकसान पहुंचाने से पहले अपने तहफ्फुज़ के लिए उसे मारना शरान जायज़ है, बल्कि अल्लाह सुबहान व तआला का हुक्म होने की वजह से एक इबादत है और इबादत में अल्लाह सुबहान व तआला ने अजर रखा है। हमारे घरों के अंदर जो चीज़ें होती हैं, इससे अपने घरों को पाक रखना चाहिए, और घर पाक होने के बावजूद भी ये चीज़ें आती हैं और उसके तहफ्फुज़ के लिए किसी तरह का भी कोई मामला हो, इस्लाम कतअन ऐसी तालीमात नहीं देता है जो फितरत के खिलाफ हो। हम हिंदुस्तान में रहते हैं, मुख्तलिफ मजाहिब रहते हैं, मुख्तलिफ मजाहिब के लोग हैं, मुख्तलिफ अफकार के लोग हैं, हम ऐसे लोगों को भी यहाँ पाते हैं जो किसी तौर पर भी मच्छर को भी इसको भी मारने से मुताल्लिक समझते हैं कि ये गैर फितरी अमल है। नहीं, इस्लाम फितरत पर मबनी तालीम देता है। जो चीज़ हमें नुकसान पहुंचाती है, इंसान की अक्ल सलीम हो, समझ बूझ हो, वो भी इसको कबूल करता है। अल्लाह सुब्हानहु व तआला हमारा खालिक है, अल्लाह यअलमु मन खलक व हुवल लतीफुल खबीर, अल्लाह सुब्हानहु व तआला हमारा खालिक है, हमारे लिए क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, ये सब चीज़ें ऐसी हैं, बस हम
मुकल्लफ हैं अल्लाह की बात को मानते मानने के लिए। आप अलैहि सलाम ने कुछ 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 जानवरों का नाम लेकर के कहा कि चींटी को नहीं मारना चाहिए, मकड़ी को नहीं मारना चाहिए। इसमें क्या हिकमतें हैं? ये सब बातें अलग चीज है, लेकिन उसूली बात यह है कि अल्लाह के रसूल ने मना किया तो हम उससे बच जाएं। आप अलैहिस्सलाम ने किसी को मारने का हुक्म दिया है और वो हमारे करीब हमें नुकसान पहुंचा सकता है, उसे मार देना चाहिए। यही इसी के हम मुकल्लफ हैं, इसी पर अजर मिलेगा। और अगर इसकी हिकमतें तलाश करना चाहें, अकली एतबार से इसको साबित करना चाहें, तो फिर वो चीज सिर्फ साबित होकर के ही रह सकती है, भले ही मुसलमान हो गैर मुस्लिम हो। लेकिन अल्लाह सुबहानहू व तआला ने दीन को फितरत पर रखा है, फितरी नुक्ते नजर से देखेंगे तो सारी चीजें साजगार नजर आती हैं। अल्लाह सुबहानहू व तआला से दुआ है कि अल्लाह सुबहानहू व तआला हमें हमारे माल की, हमारी हमारी इज्जत की, हमारे सेहत की और हमारी हमारे हमारी इज्जत व आबरू की और हमारे घरेलू अशा की हिफाजत करने की तौफीक अता फरमाएं। अल्लाह सुबहानहू व तआला हमें सालिमियत अता फरमाएं। वा आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।